अगर आपकी साइकिल की ब्रेक्स, डिस्क ब्रेक भी ऐसे स्क्वीक नॉइस करते हैं तो आप कुछ नहीं करना, टायर निकाल दो, डिस्क क्लीन कर दो अच्छे से एक सोपी सॉल्यूशन से, ठीक है। और अगर सिंगल पिस्टन ब्रेक है तो ऐसे एक सैंड पेपर ले लेना, इसको यहाँ से थोड़ा टाइट करके ये अंदर चला जाएगा, एंड देन इसके अगेंस्ट इसको बीच में रखो और इसको रब कर दो अच्छे से, ये काला हो जाएगा। मैं दिखाता हूँ, जैसे ये दिख रहा होगा आपको ना थोड़ा थोड़ा, आपको बस ये रब करना है यहाँ से एंड यू आर गुड टू गो।